quadratic equations and their graphs. Now we have to go to functions and relations. तो हम लोग दोबारा बड़ी एक्सटेंसिवली रिविज़न करेंगे इसकी. उसके बाद हम लोगों ने लीनियर इक्वालिटीज़ और फाइनेंशियल मैथमेटिक्स और जो हमारे टॉपिक्स रह गए हैं वो कवर करने. सो इट्स अ रिक्वेस्ट दैट नाउ यू हैव टू टेक क्लासेस डेली. इसमें कोई भी मिस ना हो. आई विल टेक द अटेंडेंस एट द लास्ट. सारा पता चलेगा कि कौन आया है कौन नहीं गया और क्या इसमें सूरत हाल बनी है. एंड वट एवर आई विल पोस्ट असाइनमेंट्स और वट एवर वर्क आई विल लाइक गिव यू यू हैव टू कम्प्लीट इट ऑन टाइम. अब ये वो पिछली वाली बातें नहीं रिपीट होंगी बिकॉज फॉर अ मंथ एंड टू एंड दिस इज़ लाइक वेरी हाई टाइम. यू ऑल हैव टू बी वेरी मच सीरियस. तो मैं रोज़ का रोज़ चेक करूँगा कि किसने सबमिट नहीं करवा ली और कौन नहीं कर रहा. ठीक है. तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वी आर स्टार्टिंग दिस चैप्टर नाउ. आई होप दैट्स वर्किंग. या वेट, दिस इज फॉर द डेक्सल वन. वी हैव टू स्टार्ट विद द फंक्शंस. या सो फंक्शंस बेसिकली इन दिस चैप्टर फर्स्ट वी विल सी दैट फर्स्ट वी विल डेफिनेटली डिस्कस दैट व्हाट अ फंक्शन इज. And then we will shift to the function notations, and we are having a major topic of inverse function and then composite functions. ठीक है जी. तो या function is a kind of machine. You have to give something input and the machine will process that input and will give you some output. So particularly in mathematics we take x, the variable x, as an input. So I will just input the value of x here and the machine will process this input according to the command. Jo bhi machine jis tarah kabhi process kar rahi hai, and then I'll get an output. For example, if this is a juicer machine, so let my x be an apple. So if I just put an apple inside, it will process the apple and it'll give me a juice of apple here. Got it? So basically this machine is a juicer. Now the command here is a juicer type command. Whatever solid will go inside, I'll get a liquid here. Theek hai ji. So mathematics mein bhi ye hai ki whatever input will go inside, the machine will process according to the command and it will give you a particular output. Aur ek specific output hoga jo input ke hisab se diya jayega. So determine how the input will produce exactly one output. Anyways, we'll go to the general thing. So I made this as a machine. Just consider this rectangular one is a machine. So I'm just giving an input of x. Now we are talking about maths. Ke maths mein input or output ka kya hoga? So I'm just giving an input of x, or I'm having a machine which is having a command of square. So my output will be definitely, if I'm giving an x inside, the machine would square it and I'll get an output of x square. ठीक है. सेम इज़ द केस इफ आई इनपुट नंबर टू हियर. सो विल गो इन टू द मशीन एंड द मशीन विल स्क्वायर इट एंड वॉट इज द आउटपुट आई विल गेट, दैट इज फोर. ठीक है. इफ इट इज़ लाइक थ्री, देन विल गो इन साइड द मशीन विल प्रोसेस इट, इट विल स्क्वायर इट एंड आई विल गेट द आंसर नाइन. ठीक है, समझ आ गई है. तो ये जनरल कॉन्सेप्ट होता है फंक्शंस का. अब इसके बाद हम लोग इसे रिप्रेजेंटेशन करवाएंगे जो भी हमारे पास होगा. आप लोग यहाँ पे देखें, लाइक इफ़ आई एम हैविंग अ पर्टिकुलर इनपुट, मेरा आउटपुट एक ही बन रहा है. ये तो नहीं हो रहा है दैट आई एम जस्ट इनपुटिंग वन नंबर लाइक टू एंड आई एम गेटिंग लाइक टेन ऑफ द आउटपुट्स. नो, आई एम गेटिंग ओनली वन आंसर एंड दैट इज़ आउटपुट. वो मेरे पास फोर आ रहा है. इफ़ आई एम जस्ट putting the value of x as 3, so the machine will process as a square and I'll get the output as 9. ठीक है. तो functions के लिए आपने देखना है कि हर input का एक particular output होता है, और अगर एक input हो और आगे दो output हों तो that's not possible, that will not be a function. Clear? आगे हम लोग देखते हैं कि ये चीज़ें कैसे आती हैं. Now functions in mathematics will be represented by like y is equals to x plus 3, y is equals to x square minus 8x plus 6, y is equals to x square plus 4. ठीक है जी. सो ये हमारे पास यहाँ पे, अब यहाँ पे इनपुट और आउटपुट क्या चीज़ है, ज़रा आप लोग गौर करना.
आई एम हैविंग एन इनपुट ऑफ एक्स और जो वाई है ये मेरा आउटपुट है. क्लियर? फॉर एग्जाम्पल अगेन आई एम जस्ट मेकिंग ए मशीन फॉर दिस कमांड. तो ये मेरा इनपुट हो जाएगा एक्स, द एक्स विल गो इन साइड एंड आई एम हैविंग एन आउटपुट ऑफ वाई. और दरम्यान में कमांड क्या होगी? दैट यू हैव टू एड 3. सो फॉर एग्जाम्पल नाउ आई एम पुटिंग एक्स एज 1. सो 1 इज 1 विल गो इन साइड, इट विल एड विथ 3 एंड माई आंसर विल बी 4. ठीक है जी, क्लियर? सिमिलरली इफ माइनस 1 इज गोइंग इन साइड, सो इट विल गो इन साइड एंड देन माइनस 1 प्लस 3, वट विल बी माई आंसर? That will be 2. Sir, x input नहीं हो सकता. x ही input किया हुआ है. This is x. Y फिर y हो सकते हैं input या नहीं? नहीं, y को हम generally output ही लेते हैं. y हमारे जिस side पे होता है वो हमारे output की value होती है. या आप even you can take like फिर उसके बाद function पूरा change करना पड़ेगा. Now it's like this. ठीक है, तो मैं अगर इसे चेंज करूँ x इज इक्वल्स टू y माइनस 3, अब बेशक आप y को इनपुट ले लें, नाउ योर आउटपुट विल बी x. ठीक है, हो सकता है, बट जनरली लेआउट ये होता है कि आप लोग y को अपना इनपुट लेते हैं, सॉरी आउटपुट लेते हैं. सो व्हाट अबाउट दिस फंक्शन? दोबारा ये मशीन बनेगी x इनपुट या x इनपुट एंड वी आर हैविंग अ y आउटपुट. क्या होगा? वी आर हैविंग, आई एम जस्ट राइटिंग ऑल ऑफ द कमांड्स हियर, एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस सिक्स माइनस एट एक्स प्लस सिक्स. आई एम नॉट राइटिंग नाउ एडिंग थ्री और समथिंग, इट्स काइंड ऑफ अ कॉम्प्लेक्स थिंग. सो इफ आई एम पुटिंग द वैल्यू ऑफ एक्स एज 1, तो जहाँ जो भी बीच में मशीन आएगी आई जस्ट हैव टू पुट द वैल्यू ऑफ 1 इन एक्स. ठीक है, क्योंकि बिफोर आई एम हैविंग एक्स एज एन इनपुट एंड द मशीन विल प्रोसेस एक्स इन दिस वे और फिर वो वाई का आउटपुट निकालेगी. नाउ आई एम जस्ट सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ एक्स एज 1, तो 1 यहाँ पे अंदर जाएगा तो इट्स 1 स्क्वायर नेगेटिव 8 1 प्लस 6, सो इट्स 1 माइनस 8 प्लस 6 माइनस 7 प्लस 6, सो विल गेट द आंसर माइनस 1. सो दिस विल बी माय पर्टिकुलर आउटपुट. इफ आई सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ x एज 1 आई विल गेट अ आउटपुट ऑफ y दैट इज माइनस 1. ठीक है जी, सेम इज द केस विद दिस वन. तो ये हमारे पास जनरल जो बिल्डिंग ब्लॉक है फंक्शन का कि ये क्या चीज़ होती है. अब आगे हमारी सारी कैलकुलेशंस होंगी दैट फॉर एग्जांपल वी आर हैविंग अ डिफरेंट वैल्यूज फॉर द इनपुट, व्हाट विल बी ओवर आउटपुट. यही फंक्शन सारा चलता है. ये जनरल इसकी नोटेशंस हैं दैट हाउ वी आर राइटिंग द फंक्शन. प्रीवियसली आई टोल्ड यू दैट फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम हैविंग वाई इज इक्वल्स टू एक्स प्लस 2, दिस विल बी माई आउटपुट. यही बात थी ना, एंड दिस विल बी माई इनपुट. नाउ वाई की जगह एक पर्टिकुलर वर्ड मैंने लिखना है दैट इज एफ, देन आई हैव टू पुट अ ब्रैकेट एंड देन आई हैव टू राइट एक्स हियर. ठीक है, ये जो एफ ब्रैकेट एक्स है दिस इज एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग एन आउटपुट. ठीक है, मैथमेटिशियंस ने दे डिवेलप अ पर्टिकुलर वे दैट हाउ वी कैन राइट फंक्शन. नाउ यहाँ पे अब एक्स की क्या वैल्यू, एक्स तो हमारे पास इनपुट ही है. ठीक है, सिर्फ जो y आउटपुट था दैट इज एक्चुअली चेंज इन टू द नोटेशन ऑफ x ब्रैकेट क्लोज. ठीक है, मैं यहाँ एग्जाम्पल देता हूँ. यहाँ पे आपके पास एग्जाम्पल है fx इज इक्वल्स टू x स्क्वायर है. क्लियर, मैंने आपको बताया ये पूरी चीज़ आउटपुट होगी. मीन्स मेरे पास अब अगर मैं मशीन बनाऊँ, सो आई टोल्ड यू दैट x इज माई इनपुट एंड वट इज़ माई आउटपुट, that is f bracket x. Apart from writing just y, I just changed the notation. I'm writing f bracket x. Clear? Aur machine kya karegi? Machine is actually squaring all of the things because my command is x square. Theek hai? So just apart from writing, yeah. Sir, f bracket x ka matlab hai ki f x se multiply ho raha hai. एफ एक्स के साथ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा, ये जनरल नोटेशन है लिखने की. एफ तो होता है फंक्शन का नेम, लेकिन इट्स नॉट लाइक इट्स एक्चुअली मल्टीप्लाइंग विद दिस थिंग. नो, इट्स अ काइंड ऑफ अ नोटेशन. नोटेशन मीन के फंक्शन लिखा हुआ होगा तो मैंने उसे किस तरह इंटरप्रेट करना है.
जो मैथमेटिशियंस हैं उन्होंने प्रॉपर एक वे बताया दैट हाउ वी कैन राइट अ फंक्शन. दिस एफ ब्रैकेट एक्स डजेंट मीन दैट एफ इज मल्टीप्लाइंग विद एक्स. अगर ये मल्टीप्लाई हो रहे होते तो डेफिनेटली एफ की कोई वैल्यू होनी चाहिए होती, ठीक है. अब अगर फॉर एग्जाम्पल यू आर थिंकिंग कि दैट एफ एक्स इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर और एक्स यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है तो एफ मेरे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर ओवर एक्स. फॉर एग्जाम्पल यू आर थिंकिंग दिस वन, सो दिस इज एब्सोल्यूटली रॉन्ग बिकॉज दिस इज जनरली अ मैथड टू राइट अ फंक्शन. दिस इज नॉट गिविंग समथिंग दैट इट इज मल्टीप्लाइंग विद एक्स. ये क्लियर हुई है बात? यस सर. अब देखो ये सेकेंड मैथड इसका, इसी को आगे वैसे चलाते हैं. ये क्या लिखा हुआ है एफ, अगर इन इन जनरल मैथमेटिक्स टर्म, बट आई विल रीड दिस थिंग एफ रेशियो एक्स ना, यही बात है ना. तो अगेन दिस इज अ मैथड टू राइट द फंक्शन. एफ रेशियो एक्स को अगर मैं जनरल अपनी मैथमेटिक्स की जुबान में देखूँ तो दिस विल बिकम लाइक दिस, यही बात है ना, विच इज एब्सोल्यूटली रॉन्ग. ये मैंने नहीं इसे इंटरप्रेट करना दैट यहाँ पे तो रेशियो लगा हुआ है तो आई विल राइट एफ रेशियो एक्स एज एफ ओवर एक्स. दिस इज अ मैथड टू रेशियो ब्रैकेट का. सॉरी सर, रेशियो ब्रैकेट का क्या मतलब होता है? जी फंक्शन की नोटेशन में मैं आपको बताता हूँ. ये चीज एंड ये चीज, ये दोनों बिल्कुल सेम चीज है. ये भी तरीका कार है बुक से क्वेश्चन. सॉरी सर, ये बुक से क्वेश्चन है या आपने कहीं और से लिए हैं? नहीं है, मैंने जनरल एग्जांपल्स लिखी हुई हैं यहाँ पे. इस स्लाइड का मतलब सिर्फ ये है, मकसद ये है कि आपको जनरल नोटेशन पता होनी चाहिए. जी जी ये से रिलेटेड कौन सा चैप्टर बुक में? आई विल शेयर द डिटेल्स इंशाल्लाह, फिक्र ना करें. D2 का हम चैप्टर पढ़ेंगे, बल्कि पढ़ रहे हैं. D2 चैप्टर 2 है ये. I think so. Chapter 2 is. वो मैं आपको I'll tell you. But the thing is, you have to clear your concepts here that how we can write a function. For example, अभी जो मैंने graphs का test लिया था, आप लोगों का लिया था, ये मैंने शायद IG3 वालों को लिया था. In the graph they were like f x is equals to x square plus 3x plus 2. Something was like that. ये अभी इस test में आया था कोई ऐसा question? रिनाद कुछ याद है आपको? पास पेपर्स में थे. अब मैंने अभी आपको बताया था ना दैट इफ दिस थिंग एंड वाई दे आर एग्जैक्टली सेम, बोथ रिप्रेजेंट्स आउटपुट, ठीक है. तो इसमें भी आपने कंफ्यूज नहीं हो जाना कि यार ये तो वाई लिखा हुआ था, हमने तो सारा ग्राफ्स में वाई पढ़ा है, बट हियर वी आर हैविंग एफ एक्स. तो ये वाली चीज आप लोगों ने नहीं इसमें करनी. दोनों एफ एक्स या एफ कॉलन एक्स, दिस इज अ मैथड टू रिप्रेजेंट फंक्शन एंड वाई. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एफ एक्स, एफ कॉलन एक्स और वाई, ये तीनों एक ही चीज़ें हैं, ठीक है. सिर्फ मैथमेटिशियंस ने एक प्रॉपर वे बताया कि किस तरह लिखते हैं, जिस तरह हम लोग साइंटिफिक नोटेशन, एक हमारे पास तरीका नहीं होता लिखने का. लाइक इफ आई एम हैविंग सो मच जीरोस हियर, तो मैं इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिख देता हूँ दैट 1 × 10⁻⁰ अगर यहाँ पे है तो मैं अगर लेफ्ट मूव करूँगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, सो 10⁻⁶. ये साइंटिफिक नोटेशन में मैंने इसे लिख दिया. सो मैथमेटिशियंस ने ये भी चीज़ डेवलप की है दैट इफ़ यू आर हैविंग अ लॉट ऑफ लाइक बिगर नंबर्स, सो यू कैन राइट लाइक दिस. सेम इज़ द केस हियर दैट इफ़ यू आर हैविंग अ फंक्शन, सो अपार्ट फ्रॉम राइटिंग वाई यू कैन ऑल्सो राइट लाइक दिस. तो ये दोनों तरीके आपको आने चाहिए, बस इसका ये मकसद है. आई होप द थिंग्स आर क्लियर. जनरल नोटेशन है ये और कुछ भी नहीं है. आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट स्लाइड. अच्छा, नाउ वी आर गोइंग टू द क्वेश्चंस, कि क्वेश्चंस किस टाइप के आते हैं और हम लोगों ने क्या करना होता है. वी आर हैविंग अ प्रॉपर फंक्शन हियर दैट इज एफ एक्स इज इक्वल्स टू 3x - 4. देन द क्वेश्चन इज देन व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ एफ फाइव. सबसे पहले भी मैं इसलिए आपको बता रहा था F5 मेरे पास आउटपुट होगा, यही बात है ना. टोटल पहले मैंने आपको बताया दैट FX इज माय आउटपुट, ये मेरे पास X जो है वो इनपुट है. अब X की जगह मैंने क्या वैल्यू डालनी है, व्हाट इज हियर, इट्स 5 ना, सो आई हैव टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ 5. अब इफ आई एम सब्स्टिट्यूटिंग 5 टू माय लेफ्ट हैंड साइड, आई नीड टू सब्स्टिट्यूट 5 टू माय राइट हैंड साइड. सो 3
आई हैव टू राइट फाइव हियर, नेगेटिव फोर. नाउ एफ फाइव इज एक्चुअली इक्वल्स टू 15 माइनस 4, दैट इज इक्वल्स टू 11. अब हुआ क्या, मैं अगर मशीन आपको बताऊं यहाँ पे, तो मशीन की कमांड थी 3x माइनस 4 की, और x मेरे पास इनपुट था, एफ एक्स मेरे पास आउटपुट था. क्लियर क्वेश्चन? व्हाट वाज द क्वेश्चन? ही सेड दैट इफ आई गिव द इनपुट ऑफ 5, ठीक है, इफ आई गिव द इनपुट ऑफ 5, व्हाट विल बी माय आउटपुट? इट मींस दैट द आउटपुट विल बी लाइक दिस. आई हैव टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ एक्स एज 5, बिकॉज आई चूज 5 हियर, इनपुट इज 5. तो एफ 5 की क्या वैल्यू होगी, ये उसने क्वेश्चन पूछा था. तो हमने एफ 5 इनपुट यहाँ पे एक्स की जगह 5 डाला. सेम इज द केस, वी हैव टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ एक्स टू द राइट हैंड साइड. तो एफ 5 की वैल्यू आउटपुट में क्या आएगी, दैट इज 11. दैट्स इट, दिस वॉज द क्वेश्चन. नाउ द सेकेंड पार्ट इज एफ 1/2. अगेन वी आर हैविंग अ सेम फंक्शन, वी नीड टू फाइंड द आउटपुट ऑफ दिस थिंग f 1/2. So it means that I have to substitute the value of x as 1/2. ठीक है, so it's 3/2 minus 4. Clear? Now I have to take LCM here. Mind this thing that this is a fraction and this is a whole number. हम लोग 3 minus 4 minus 1/2 नहीं लिख सकते. I told you various time in the class that if you are having a fraction, decimals में नहीं कर सकते. बिल्कुल decimal में कर सकते हैं. हम 1 point कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं. But just use your calculators here to be on the safe side. आप 3/2 minus 4 calculator में लिखें तो आपके पास direct fractions में answer आ जाएगा. या अगर आपको decimal में change करना है, आप decimal में भी ला सकते हैं. तो इसमें कोई problem नहीं है. मैं fractions के through चल रहा हूँ, मैं decimals में नहीं चल रहा. 3 minus 4, ये 8 बनेगा. Because 2 will be the LCM, so ये बनेगा minus 5/2. So your answer must be minus 2.5. Decimal में भी आ जाए या even fractions में भी आ जाए, they both are having the same thing. इसमें कोई difference नहीं होता. ठीक है? Now what about f negative 4? It's a question for you. आप लोग जरा solve करें, मुझे answer बताएं. Negative 16. Okay, negative 16. Yes, sir, same. किसी का negative 16 से अगर different आ रहा है तो वो मुझे बताए, फिर हम लोग देखते हैं कि क्या है. I hope all of you got negative 16. One more thing, that if you people are sitting for a mathematics class, you must be having a proper notebook in front of you, your calculators, your writing materials. Because it's like compulsory for maths. Okay, G. I need to find F negative 4. That is 3 negative 4 minus 4. So it's minus 12 minus 4. That is negative 16. So the answer to negative 16 is 100% correct. The value of F negative 4 is negative 16. ठीक है जी? I hope the concept is clear. अगर किसी को इस slide में कोई problem है तो he can ask the question. I am moving to the next one. अगर नहीं है कोई question तो. Okay जी. Now sometimes we are having a proper equations type thing. अब this is a second method जो मैंने आपको बताया था. F colon x is approaches 2x plus 5. ये दूसरा तरीका है. इस arrow का मतलब होता है equals to, और इसका मतलब होता है f x. तो आप लोगों ने confuse नहीं होना. तो अगर मैं इसे जर्नली लिखना चाहूँ, f x इज इक्वल्स टू 2x प्लस 5 भी लिखा जा सकता है इसे. ठीक है? नाउ आई हैव टू गो फॉर द पार्ट ए. इट्स स्टेटेड दैट इफ f a इज इक्वल्स टू 20, नाउ आई गॉट द वैल्यू ऑफ द आउटपुट. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ a? अच्छा, मुझे इसमें बताएं कि इनपुट क्या चीज़ गई है, इस चीज़ को देख के बताएं. x. नो. x. नो. A. A. Excellent. See here, whatever is written inside the bracket, it is my input. यही बात है ना, F bracket A
यहाँ पे तो एक्स था, इट मीन्स एक्स की जगह उसने क्या पुट किया है, ए, और उसकी वैल्यू उसकी क्या आई है, 20। तो मैंने भी यहाँ पे आई एम बाउंड टू जस्ट यूज़ द वैल्यू ऑफ ए हियर, सो इट्स 2a+5। ठीक है, अब मैंने एफ ए क्यों लिखा, कॉज ही जस्ट चूज द वैल्यू ऑफ इनपुट एज ए, तो मैं तो यहाँ बी सी डी ई या 1 2 3 तो नहीं चूज कर सकता, आई हैव टू गो बाय द स्टेटमेंट। सो एफ ए इज इक्वल्स टू 2a+5। अब मुझे पता है कि इस चीज़ पूरी की वैल्यू भी क्वेश्चन में गिवन है, व्हाट इज़ द वैल्यू ऑफ एफ ए हियर, ये देखें किसी 20 हियर, तो आई एम जस्ट राइटिंग 20 इंस्टेड ऑफ एफ ए, और यहाँ मैं अपना सॉल्व कर दूंगा 2a+5, क्लियर, आई एम जस्ट मल्टीप्लाइंग ए बाय 2। क्वेश्चन में देखें वो कह रहा क्या है, यू नीड टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ ए, तो अब मेरे पास एक प्रॉपर इक्वेशन यहाँ जनरेट हो गई है, आई कैन इजीली फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ ए बिकॉज ए इज़ द ओनली वैल्यूएबल हियर। तो किस तरह फाइंड करूँगा, 5 इज एडिंग हियर, वहाँ जाके क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, दैट वुड बी 15/2, सॉरी इज इक्वल्स टू 2a। नाउ 2 इज मल्टीप्लाइंग हियर, वहाँ जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड, 15/2 इज इक्वल्स टू ए, सो ए इज इक्वल्स टू 7.5। दिस इज माई वैल्यू ऑफ ए, सो माई पार्ट ए इज सॉल्व्ड, पार्ट बी आप लोग खुद सॉल्व करें ज़रा, आई नीड द वैल्यू ऑफ बी फॉर पार्ट बी। सर मेरा -2.5 आ रहा है। बी की वैल्यू -2.5 आ रही है, ओके, आई गॉट -2.5 फ्रॉम मोहम्मदून, यस सर इसके मेरी भी यही आ रही है। ओके, वन मोर वोट, सर मेरी सर ओके, सो ये बाकी प्लीज यू हैव टू टेक पार्ट इन द क्लास, ताकि मुझे पता चले कि बाकियों को भी समझ आ रही है। एनी वेज द आंसर इज -2.5, अगर मैं इसे करूँ तो आई नीड टू फाइंड एफ बी, नॉट एफ एक्स, आई एम इनपुटिंग बी, सो डेफिनेटली आई विल गेट 2b+5 हियर। अब एफ बी की वैल्यू क्या गिवन है, दैट इज 0, सो आई एम सब्स्टिट्यूटिंग 0 हियर, 2b+5, 5 विल गो देयर विद द नेगेटिव साइन, 2b, नाउ 2 वॉज मल्टीप्लाइंग हियर, will go there with the division sign, so b will be equals to -2.5, so your answers are correct, okay ji, what about the part c, 0 है -20 part c भी -2.5 है, सर मेरी 1.5 आ रही है, सर 0 आ रही है, 12 -5 एंड ओके, वन ऑफ द आंसर इज नेगेटिव -5, ओके, एनी अदर आंसर, सेम -12.5 -12.5, -5 ओके, वन वोट फॉर -5, 1/2, 1/2, अच्छा सर ओके -5, ओके, वन मोर वोट फॉर -5, ओके, आई एम सॉल्विंग अप, सो आई नीड टू जस्ट सब्स्टिट्यूट एफ सी इक्वल्स टू 2c+5। Now I have to substitute the value of FC as -5. So it's -5 is equals to 2c+5. Now 5 is adding here, it will go there with the minus. -5 -5 is equals to 2c. That would be -10 is equals to 2c. Now 2 will divide here, so I'll get the answer -5. ठीक है जी, सो -5 इज़ द करेक्ट आंसर, -12.5 मुझे वैसे नहीं कंफर्म कि ये किस तरह कैलकुलेशन हुई है, -12.5 की, -12.5 की ये मतलब है कि मुझे फिर वहाँ पर दूसरी साइड पे 25 चाहिए,
सो आप लोगों ने लग रहा है कि 5 को वहाँ जाके मल्टीप्लाई कर दिया, इट्स नॉट मल्टीप्लाइंग इट्स एडिंग, ठीक है? सो माइनस 5 इज द करेक्ट आंसर. आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर फॉर दिस स्लाइड. आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट वन. अगर अभी भी किसी को प्रॉब्लम है तो मुझे रोक ले, मैं उसे दोबारा समझा दूंगा कोई भी प्रॉब्लम हुआ तो. जी सर, मुझे वो पीछे क्वेश्चन का बी पार्ट समझा दें फिर. बी पार्ट, जी बी पार्ट में उसने हमें बी की वैल्यू फाइंड करने के लिए कहा है ना. देखो एफ बी, उसने इनपुट बी रखा है इज इक्वल्स टू जीरो है, तो मैंने यहाँ एक्स की जगह बी रखना है. सी मैंने हर एक्स की जगह बी रखा हुआ है. एफ बी इज इक्वल्स टू 2b+5. अब एफ बी देखें यहाँ पे इसने क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, द वैल्यू ऑफ एफ बी इज इक्वल्स टू जीरो. तो मैं एफ बी की जगह अपार्ट फ्रॉम राइटिंग एफ बी आई एम राइटिंग जीरो, क्योंकि एफ बी की वैल्यू जीरो है. तो 2b+5 यहाँ पे 5 ऐड हो रहा है, वहाँ जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, और 2 यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है तो वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा. तो आई गेट द वैल्यू ऑफ बी, बी इज इक्वल्स टू -2.5. आई होप इट्स क्लियर. Now, I think this is the last question for today. Find the value of h6. We are having two functions here. Ek hx hai function, that is 12 over x plus 1. And the second function is kx, that approaches to 2 raised to the power x negative 1. Theek hai? Maine first part solve karna for the value of h6. So, definitely my input is 6 now. तो मैं अगर एच सिक्स फाइंड करूँगा तो आई हैव टू सब्सिट्यूट 6 वेर एवर आई गेट एक्स. यहाँ पे एक्स में जब मिला तो मैंने इसमें डाल दिया 6, दैट इज वॉट. सो द वैल्यू ऑफ एच सिक्स विल बी क्या होगी, 6 1s are 6 एंड 6 2s are 12, 2 plus 1 is 3. सो द वैल्यू ऑफ एच सिक्स इज 3. आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट पार्ट, that is b. now I need to find k negative 1. ठीक है, so it means that I need to substitute minus 1 in k function. so k negative 1 यहाँ लिख दिया. what I need to write now, 2 raised to the power negative 1. I hope you understand this thing. x यहाँ पर है ना मेरे पास, तो मैंने x की जगह क्या लिख दी है, negative 1. कॉज माई इनपुट इज नेगेटिव 1, ठीक है जी. सो के नेगेटिव 1 विल बी इक्वल्स टू, अब 2 नेगेटिव 1 क्या होता है, वी स्टार्टेड इंडिसेस एंड दिस एक्सपोनेंशियल लॉज. किसी को याद है कि ये क्या बनता होता है? 0.5. नहीं, किसी ने 0.5 कहा है, वो मुझे यस 0.5. 0.5 क्यों बनेगा अभी भी मुझे परफेक्ट आंसर नहीं. सर क्योंकि सर डिवाइडेड बाय 1/2 हो जाता है, क्योंकि यस व्हेनेवर वी आर हैविंग अ नेगेटिव पावर हियर इट मींस दैट इट विल बी लाइक 1 ओवर दैट थिंग. ठीक है, अगर नेगेटिव पावर है तो वो डिनोमिनेटर में चली जाती है, और न्यूमरेटर में क्या रहता है, 1. अब नेगेटिव जब डिनोमिनेटर में जाएगी तो वो पॉजिटिव हो जाएगी. फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको एक और एग्जांपल देता हूँ, 2 -6 है. अब क्या करूँगा, 1/2 raised to the power 6. ठीक है, सिर्फ पावर का जो साइन है वो चेंज होता है. आई होप दिस थिंग इज क्लियर. इसके साथ माइनस 1 है, के नेगेटिव 1 इज इक्वल्स टू 1/2 raised to the power 1 - 1. अच्छा, अब 1/2 raised to the power 1 2 ही होता है, माइनस 1, तो ये हो जाएगा 0.5 - 1, दैट इज इक्वल्स टू 0 - 0.5. ठीक है, यू जस्ट हैव टू यूज कैलकुलेटर हियर, ही विल गिव यू द आंसर. आई होप दैट इफ यू पीपल आर हैविंग कैलकुलेटर्स योर आंसर इज -0.5, और अगर मेरा कहीं गलत है तो आप मुझे भी बता दें. आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज सी. नाउ आई गॉट द वर्ड सॉल्व, इसे हमने बहुत दफ़ा डिस्कस किया है. सॉल्व जब कमांड आती है तो हमने क्या करना होता है, एनीवन? सर वैल्यू निकालनी होती है. जो भी वेरिएबल होता है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, वट एवर वेरिएबल वी आर हैविंग इन द इक्वेशंस,
वी नीड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ दैट वेरिएबल. ठीक है, अब यहाँ पे सभी जी जी डिस्ट्रीब्यूट कर लिया, मुझे अटेंडी से हटाएंगे. सर क्यों अटेंडी बन जाते हैं? वन केमिस्ट सर को कहाँ से टेंडी से हटाया जा सकता जी? अच्छा, हम क्या कर रहे थे? पार्ट सी. पार्ट सी में अब उसने देखें, मैं एक ज़रा यहाँ रिमूव कर दी ये सारा इसके ताकि ज़रा क्लियर हो. पार्ट सी में वो क्या कह रहे हैं? वी नीड टू सॉल्व द इक्वेशन. सॉल्व द इक्वेशन का मतलब है दैट एच एक्स इज इक्वल टू के थ्री. दिस इज द इक्वेशन दे गेव अस. नाउ आई नीड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ द वेरिएबल विच इज़ इन्वॉल्विंग हियर. वेरिएबल क्या इन्वॉल्व? सबसे पहले एच एक्स है. एच एक्स इन एक्चुअल किस चीज़ के इक्वल है? 12 ओवर एक्स प्लस वन, यही बात है ना? एंड आई एम हैविंग इक्वल्स टू हियर, देन आई एम हैविंग के थ्री. के थ्री किस के इक्वल होगा? आई जस्ट सब्सिट्यूट, यस, टू रेज टू द पावर थ्री नेगेटिव वन. अब जब मैंने ये इक्वेशन लिखी तो इट्स लाइक क्वाइट ऑब्वियस दैट आई एम हैविंग वन वेरिएबल हियर. सो मैंने इसकी वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है. आई नीड टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एक्स हियर. तो आई विल सॉल्व नाउ. 12 ओवर एक्स प्लस वन इक्वल्स टू टू रेज टू द पावर थ्री इज एट माइनस वन. सो 12 ओवर एक्स प्लस वन विल बी इक्वल्स टू सेवन. यहाँ वन ऐड हो रहा है तो वहाँ जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा. 12 ओवर एक्स इज इक्वल्स टू सेवन नेगेटिव वन इज सिक्स. नाउ एक्स विल गो देयर विद द मल्टीप्लीकेशन बिकॉज यहाँ पे वो डिवाइड हो रहा है. तो 12 इज इक्वल्स टू 6x, और अब 6 यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है तो वो वन नीचे चला जाएगा विद द डिवीजन. 12 ओवर 6 इक्वल्स टू एक्स. सो 6 वन इज 6 एंड 6 टू इज 12. सो द वैल्यू ऑफ एक्स इज 2. ठीक है जी, क्लियर? आई होप थिंग्स आर क्लियर हियर. वैल्यू ऑफ एक्स आएगी 2 एंड आई सॉल्व दिस इक्वेशन. किसी को कोई प्रॉब्लम उस पार्ट तक? सब थी 16-17 हमने बंके पीछे है दोनों की लगाई हो, लगाई होगी. किसी को कोई प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में तो प्लीज बताए. ओके, अभी आपने लीव नहीं करना क्लास में से. मैं लास्ट पार्ट हम लोग इंशाल्लाह कल स्टार्ट करेंगे. आई विल थ्रो द असाइनमेंट इंशाल्लाह, तो वो आप लोगों ने पूरी करनी है कल तक. किसी ने लीव नहीं करना. लेट मी टेक द अटेंडेंस फर्स्ट.